तो भाई ये है जी टायर, देख लो। और इसको थोड़ा और फाड़ते चल क्योंकि इसमें तो भाई अलॉय व्हील देखो कितने का भाई है ये अलॉय व्हील, एक सिंगल। I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. I don't give a fuck what you say. तो भाई ये है जी टायर, देख लो पूरा बैठ चुका है, एकदम ख़त्म हो गया भाई। तो अब कोई ऑप्शन बचा नहीं अपने पास, इसको चेंज कराने के अलावा दिखा देता हूँ मैं आपको। तो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है। अब चलते हैं, डलाते हैं चल के टायर और इसको थोड़ा और फाड़ते हैं चल के, ठीक। तो भाई बहुत परेशान हो गया हूँ मैं इससे। तो टायर फट चुका है भाई अपना बिल्कुल ही। अभी आपने लास्ट वीडियो देखी भी होगी शायद, उसमें मैंने इसका पंचर लगवा के काम कराने की कोशिश करी थी, बट वो काम तो सक्सेस हुआ नहीं है। तो चलते हैं यार, कोई दुकान ढूंढते बढ़िया सी शॉप। तो पंचर नहीं डलवा रहा हूँ, टायर ही डलवा रहा हूँ, क्योंकि पंचर लगवाने का फिर 500 रुपये ले लेगा दोबारा से, वो कोई फ़ायदा है नहीं। और टायर की शॉप यहीं मिल जाएगी अपने को आसपास ही बिल्कुल। पहले ये यहाँ से ऐसे फूला, फिर चलाता रहा मैं, फिर अपने आप धाड़ करके फट गया। फिर मैंने इसमें 4 पंचर लगवाए। इसको रिपेयर हो सकता है? ये स्टॉक टायर है, गाड़ी के साथ ही आया था, खरीदा नहीं है मैंने। कितने पैसे लगेंगे और कब तक आएगा? चलो भाई निकलते हैं, यहाँ तो टायर मिला नहीं अपने को। तो भाई अलॉय व्हील देखो आप, कितने का भाई है ये अलॉय व्हील, एक सिंगल। बस हवा निकल गई भाई साहब 1,35,000 के अलॉय व्हील। इतने में मेरी एफजी आ जाएगी। नहीं, पर एफजी उठा ले गया क्या कोई, वो खड़ी। भैया 140-60 होगा, 60-70। तो भाई फाइनली हम यहाँ पे टायर खुलवा रहे हैं, क्योंकि इसने कर दिया बहुत ज़्यादा दुखी। आप देख सकते हो भाई, ये पंचर है, ग्रिप है अभी अच्छी खासी टायर में, पर इस पंचर की वजह से दिमाग ख़राब हो गया अपना। तो अपने को करवाना ही पड़ेगा चेंज, और चेंज करवा रहा हूँ मैं यहाँ गुड़गांव से। इनका नंबर भी डाल दूंगा मैं, आप देख सकते हो। काफ़ी अच्छे रेट में मेरे को इन्होंने प्रोवाइड कर दिया। तो फाइनली अपना टायर आ गया, आप देख सकते हो, अपोलो अल्फा S1। चलो भाई फाइनली यहाँ पे अपना काम डन हो गया। अब निकलते हैं यहाँ से और देखते हैं थोड़ा ग्रिप क्या है। प्राइस भी बताऊंगा मैं अभी आपको, पहले मैं चेक कर लूँ एक बार। ओहो, तो हमने डलवाया अपोलो अल्फा S1, क्योंकि हमें यही पसंद था और स्टार्टिंग से मेरे को यही था। तो मैंने अभी S1 डलवाया, पर मुझे H1 डलवाना है इसमें। अभी तो नहीं, शायद बाद में डलवाऊंगा H1, क्योंकि H1 का बहुत मन है मेरा। अपोलो तो काफ़ी अच्छा टायर है वैसे ये, इसके रिव्यूज़ भी देखे मैंने, बहुत अच्छे। और MRF तो भाई मैं हाथ जोड़ता हूँ MRF से, मुझे बकवास लगते हैं MRF, कोई फ़ायदा नहीं है MRF के टायर में। तो बस, और इसका प्राइस मेरे को पड़ा है 3500 रुपये फिटिंग के साथ। और जगह भी मैंने आपको, मैं वीडियो क्लिप डाल दूंगा, मैंने बहुत सारी दुकानों पे पता करा है। तो अभी मैंने आगे का टायर नहीं चेंज कराया, क्योंकि आगे का तो एकदम ब्रांड न्यू है, अच्छा खासा चल रहा है। तो अभी पीछे का ही कराया, क्योंकि कराना ज़रूरी था भाई, क्योंकि चल ही नहीं पाती गाड़ी। वो टायर अच्छा था, पर क्या कह सकते हैं, अब ख़राब हो गया तो हो गया। तो उसको लाने का भी कोई फ़ायदा नहीं था, घर में जगह ही घेर था बस। तो हमने उसको फेंक दिया।
तो इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं आपसे एक और न्यू वीडियो में। टिल देन बाय, टेक केयर, सेफ राइड, ऑलवेज वेयर हेलमेट, बाय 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 बाय। और नया टायर बताना कैसा लगा।